ये ग्रिलेंटस सिरप दोस्तों कई तरीके की आती है, कौन सी कंडीशन में कौन सी दी जाती है बात करेंगे इसी वीडियो में। अगर दोस्तों किसी को यहाँ पर नॉर्मल खांसी है ना, ठीक है ना, तो उस कंडीशन में आप ग्रिलेंटस दे सकते हो, प्लेन वाली आती है जो कि नीले कलर की आती है। अगर दोस्तों किसी को यहाँ पर बलगम है, ठीक है, और सांस लेने में दिक्कत होती है, तकलीफ होती है, तो आप उसमें ग्रिलेंटस पीएम दे सकते हो जो कि यहाँ पर लाल कलर की आती है। अगर दोस्तों किसी को गाढ़ा बलगम है और वो छाती में जम गया है, तो उस कंडीशन दोस्तों आप यहाँ पर ग्रिलेंटस एलएस दे सकते हो जो कि आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे नाम से मिल जाएंगी। अगर मैं रिजल्ट की बात करूं तो काफी अच्छा दोस्तों जो इनका यहाँ पर रिजल्ट देखने को मिलता है।